हेलो फ्रेंड्स, आपका इमेजिन पॉइंट में स्वागत है। दोस्तों, आप आयोग की वेबसाइट देखकर समझ ही गए होंगे आज इस पर कोई ना कोई रिजल्ट आया है। तो आज इस पर रिजल्ट आया है 26 परीक्षा 2016 का। ये रिजल्ट है कनिष्ठ सहायक का। ये अगले सरकार की लास्ट वैकेंसी थी। तो चलिए मैं आपको रिजल्ट दिखा देता हूँ। मैं डाउनलोड करके रखा हुआ है। सॉरी। तो ये वेबसाइट पेज खुल गया। इसमें आपकी 536 वैकेंसी थी। कुल मिला के इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए 4,264 अभ्यर्थी बैठे हुए थे। इसमें टाइपिंग टेस्ट में 2,384 अभ्यर्थी को सफल घोषित किया गया है। और इसमें श्रेणीवार भी बताया गया है कितने कैंडिडेट किसमें पास हुए हैं। आपका अनरिजर्व में 1,019 बच्चे, SC में 265 बच्चे, ST में 29 बच्चे और अन्य पिछड़ा वर्ग में 1,071 बच्चे चयनित हुए हैं। कुल मिला के आप देख सकते हैं कि 536 पे 2,384 बच्चे पास किए गए हैं, करीबन 4 गुना बच्चे। और ये आपकी 13 पन्नों की लिस्ट दी गई है। इसमें आप अपना रोल नंबर से अपना रिजल्ट देख सकते हैं। जिन बच्चों का रोल नंबर खो गया हो वो आयोग की वेबसाइट पर जाकर देखिए। ऐसे कैंडिडेट हेल्प में जाके आप अपना पहले नाउ योर रजिस्ट्रेशन नंबर देख लीजिए। यहाँ अपनी डिटेल डालिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। फिर उस रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से आप यहाँ कैंडिडेट हेल्प में दोबारा जाकर यहाँ डालिएगा नाउ योर रोल नंबर। यहाँ से आपको अपना रोल नंबर मिल जाएगा। तो आप अपने यहाँ से ऐसे रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ये रिजल्ट बहुत ही पुरानी वैकेंसी का है। हो सकता है किसी बच्चे का रोल नंबर ना मिल रहा हो, तो ये उसके लिए था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। आगे कोई भी न्यूज़ होगा तो इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।